Hello dear students, today we are going to discuss the poem Now Then Thyself by Alexander Pope. First of all, we should know about the poet Alexander Pope. Alexander Pope, born 1868 and died in 1744, a renowned English poet of the 18th century, considered one of the greatest poet of Augustan age. Known for his satirical work, moral essays and translations, Pope's writing often explore philosophical, social and ethical themes. Now Then Thyself is a reflective poem that delves into the complexities of human nature. Pope's poetic style is characterized by wit, precision and skillful use of language. His works have had a significant influence on English literature and continue to be studied and admired. Now moving forward to our poem Now Then Thyself by Alexander Pope. Before starting our poem, we should know briefly about this poem. The present poem is an extract from his long poem Essay on Man, written in four cantos. In this extract, the poet strongly advises human beings not to waste their precious time studying God and his mysterious ways. Rather, they should study themselves. They should know their limitations, weaknesses, and parts. Now then, thyself, presume not God to scan. The proper study of mankind is man. Thyself बोलते हैं yourself को, ये middle English से एक word लिया गया है. Now then, thyself, यानी खुद को पहचानो. Presume not to scan. Presume mean to assume, to scan, to scrutinize, to examine. के खुदा को एग्जामिन करने की बजाय या खुदा की तलाश ज़रूर करो उसकी निशानियों की, लेकिन खुदा की नहीं, उसको स्कैन करने की बजाय अपने आप को पहचानो. द प्रॉपर स्टडी ऑफ मैनकाइंड इज़ मैन, के इंसान की जो प्रॉपर स्टडी है वो इंसान ही है. उसे इंसान को एक दूसरे के बारे में जानना चाहिए, ना कि खुदा तक पहुँचने की कोशिश करनी चाहिए. प्लेस्ड ऑन दिस इस्थमस ऑफ अ मिडल स्टेट. Isthmus is a narrow piece of land having water on its sides and it's joined to large area of land. Isthmus एक ऐसी जगह होती है कि जिसके साइडों पे पानी होता है और एक जगह होती है खुश्की का एक जजीरा हम कह सकते हैं जिसकी साइड्स पे पानी होता है, जैसे कि आपको यहाँ इलस्ट्रेशन में दिखाई दे रहा है. खुश्की का एक दरमियान में जगह है और साइडों पे उसके पानी है. इंसान एक ऐसी जजीरे टाइप एक ऐसी जगह पे है, यानी कि इंसान दरमियान में है कहीं पे दुनिया में, ना वो आसमान में ना वो ज़मीन में है, एक अस्थमस जैसी जगह पे है, मिडल स्टेट में है. अ बींग डार्कली वाइस एंड रूडली ग्रेट विथ टू मच नॉलेज फॉर द स्केप्टिक साइड विथ टू मच वीकनेस फॉर द स्टोइक प्राइड. ही हैंग्स बिटवीन इन डाउट्स टू एक्ट और रेस्ट इन डाउट टू डीम हिमसेल्फ और गॉड और बीस्ट. The very first line states the central idea of the poem. The poet strongly advises man, all human beings, to know himself. They should not venture to scan or scrutinize or examine God and his mysterious ways. They should not strongly presume that they are able to examine God. If they do that, it will be their greatest folly. कि इंसान को अपने आप को पहचानने की कोशिश करनी चाहिए, ना कि गॉड को. अगर वो ऐसा करता है तो उसकी वो सबसे बड़ी अहमकाना हरकत होगी. फिर सेकंड लाइन, द प्रॉपर स्टडी ऑफ मैनकाइंड इज़ अ मैन, क्लियरली स्टेट्स दैट द प्रॉपर सब्जेक्ट ऑफ अ मैन टू स्टडी इज मैन इज हिमसेल्फ. मैन इज हिज इग्नोरेंस वेस्ट हिज टाइम एंड एनर्जी इन अनरिवेलिंग गॉड. It is pity that man spend his own life, but he is unable to know his own weaknesses, limitations and powers. On the other hand, a lot of the time is wasted by him in studying others' nature. इंसान खुद को तो पहचान नहीं सकता, लेकिन वो क्या इतना टाइम वेस्ट कर देता है दूसरे की नेचर को जानने के लिए, यानी खुदा की नेचर को जानने की कोशिश कर रहा है. अपनी लिमिटेशंस का उसको पता नहीं है जितनी वो लाइफ गुजार चुका है, अपनी पावर्स अपनी वीकनेसेस के बारे में उसको कोई आइडिया नहीं है, लेकिन वो खुदा को जानने की कोशिश में निकल पड़ा है. प्लेस्ड ऑन द इस्थमस ऑफ अ मिडल स्टेट अ बींग डार्कली वाइस एंड रूडली ग्रेट. नाउ आफ्टर एडवाइजिंग अ मैन टू स्टडी हिमसेल्फ रैदर देन गॉड, द पोइट प्रोसीड्स टू अजर्ट और टू डिक्लेयर व्हाट एक्चुअली मैन इज. ही यूजेस पैराडॉक्स इन दिस लाइन, पैराडॉक्स डार्कली वाइस एंड रूडली ग्रेट. To make human beings how their real place and position in the universe in relation to God and His creation.
पैराडॉक्स बोलते हैं दो मुतजाद चीज़ों का इस्तेमाल करना, जैसे इन लाइन में डार्कली वाइस एंड रूडली ग्रेट, उधर डार्कली बोल दिया साथ वाइस और रूडली और ग्रेट बोल दिया है, सिर्फ इंसान को ये शो करने के लिए उसकी रियल प्लेस उसकी इस यूनिवर्स में, इस दुनिया में इंसान को उसकी हकीकत दिखाने के लिए पोइट ने यहाँ पे पैराडॉक्स का यूज़ किया, और उसका गॉड के साथ रिलेशन दिखाने के लिए और ये बताने के लिए कि गॉड ने उसे क्रिएट किया है, इसलिए वो एक गॉड की मिनी क्रिएचर है, उसको ज़रूरत नहीं है कि गॉड को वो स्कैन करे। पोइट सेज द मैन हैज़ बीन प्लेस्ड इन द मिडल स्टेट ऑन द अर्थ, ही हैंग्स बिटवीन एक्सट्रीम पॉइंट, ही इज़ नाइदर एन एंजल नॉर ही इज़ एन एनिमल, ही पोजेसिस बोथ डिवाइन एंड एनिमल इंस्टिंक्ट। इस मत यानी ये दरमियान वाली जगह, तो इंसान भी क्या है इस दुनिया में एक दरमियान में है, ना तो वो टोटली एंजल कोई फरिश्ता है और ना ही वो कोई जानवर है, बल्कि एक दरमियान में दोनों की उसके अंदर हैबिट्स एंड ट्रेट्स उसमें पाई जाती हैं। अब बीइंग डार्कली वाइस एंड वुडली ग्रेट, ही इज बीइंग लिविंग फ्रॉम दिस इज वाइस बट स्टिल इग्नोरेंट ऑफ गॉड एंड द यूनिवर्स। वो वाइस है लेकिन फिर भी इग्नोरेंट है, यानी डार्कली वाइस है वो, उसको नहीं इल्म नहीं है गॉड के बारे में और यूनिवर्स के बारे में, टोटली वो हर चीज़ के बारे में नहीं जानता, कुछ हद तक उसके उसका नॉलेज है। ही इज़ ग्रेट बट इन हिज प्राइड ही बिहेव्स रूडली विद अदर्स, इट इज़ बिकॉज इट ही लूसेज हिज सेल्फ कंट्रोल वेरी इजीली, डेट्स वाई पोइट कॉल्ड हिम रूडली ग्रेट। विद टू मच नॉलेज फॉर द स्केप्टिक साइड, विद टू मच वीकनेस फॉर द स्टोइक प्राइड, He has too much knowledge, but still he is skeptical. Skeptical means doubtful, जिसको शक और शुबात होते हैं। उसके पास बहुत सा knowledge है लेकिन क्या है उसके फिर भी उसको शक है, उसका ये जो pride है उसको achieve नहीं करने देता, एक stoic position को achieve नहीं करने दे रहा, यानी ऐसी position जो किसी emotions से effect ना होती हो। Stoic pride means stoic होता है ऐसा बंदा जिस पर emotions असरअंदाज ना होते हो, वो emotions की वजह से influence ना होता हो, तो वो उसका जो प्राइड है वो क्या है उसकी वीकनेस बन रहा है यहाँ पे। ही हैंग्स बिटवीन इन डाउट एक्ट और रेस्ट, इन डाउट टू डीम हिमसेल्फ और गॉड और बीस्ट। डीम बोलते हैं सोचना, बिलीव करना या थिंक और टू बिलीव, रेस्ट हेयर इट मीन्स द स्टेट ऑफ इन एक्शन, यानी बेकार बैठे रहना, कामकाज ना करना। द पोइट सेज डैट मैन इन मैनी टाइम ट्रबल्ड बाई हिज टेंडेंसी ऑफ इनडिसीजन, ही ऑलवेज डाउट टू एक्ट और नॉट टू एक्ट, टू डू और नॉट टू डू, कि इंसान जो है वो कभी कभी अपने ही फैसलों से अपनी मुश्किल में पड़ जाता है, कि इंसान हैंग बिटवीन मतलब लटका हुआ है अपनी सोचों के दरमियान कि उसे कुछ कोई काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, कभी वो खुद को गॉड समझता है कभी वो खुद को बीस्ट समझता है, यानी कि वो अपनी ही सोचों की वजह से भी अपने आप को घेरे हुए परेशानी में है। इंसान की असल हकीकत तो ये है लेकिन वो चला कहाँ है गॉड को स्कैन करने। इन डाउट हिज माइंड और बॉडी टू प्रेफर, कि वो अपनी ही थॉट्स उसकी क्लियर नहीं है, कभी वो अपने दिमाग की सुनता है और कभी वो अपनी बॉडी को प्रेफर करता है। दिमाग की सुनता है मीन्स कभी वो अपनी थॉट्स को प्रेफर करता है और कभी वो अपने इमोशंस को प्रेफर करता है। बर्न बट टू डाई, पैदा हुआ है लेकिन मरने के लिए। एंड रीजनिंग बट टू एर, कि उसके पास लॉजिक्स भी हैं, उसको यूज़ मिस यूज़ का भी पता है, उसको गुड और बैड को वो डिफ्रेंशिएट भी कर सकता है। बट टू एर, लेकिन वो फिर भी मिस्टेक करता है। आई लाइक इन इग्नोरेंस, जैसे कि वो जहालत में है। हिज रीजंस सच वेदर ही थिंक्स टू लिटल आर टू मच, कि वो कभी तो बहुत ज़्यादा सोचता है चीज़ों के बारे में और कभी बहुत कम सोचता है। क्योस ऑफ थाट एंड पैशन आल कन्फ्यूज, कि वो कन्फ्यूज़ है, ये खुद ही मुबहम है, उसको अनक्लियर है वो अपने आइडियाज़ के बारे में, अपने थाट्स के बारे में। कभी वो अपनी थाट्स को लेकर बहुत ज़्यादा दुखी हो जाता है और लेकिन उसके दूसरी तरफ उसके अंदर पैशन भी है कुछ कर दिखाने का। स्टिल बाई हिमसेल्फ अब्यूज और डिसअब्यूज, कि वो फिर भी अपने ही साथ ही खड़ा है, कभी उसको ये नहीं पता कि वो अपना यूज़ कर रहा है या अपना वो मिसयूज़ कर रहा है, यानी वो कन्फ्यूज है एक ऐसी हालत में। ही इज़ द सेम पर्सन हिज इग्नोरेंस आर इन रीजन, ही इज़ द सेम पर्सन आर कन्फ्यूज पर्सन वेदर ही इज थिंकिंग आर लिटल आर टू मच, ही इज़ आल कन्फ्यूज बिटवीन हिज थाट्स एंड पैशन, अनएबल टू नो वेदर ही इज़ बींग गाइडेड बाई हिज थाट्स और इमोशंस, एंड ऑलवेज ट्राई टू रीच कंक्लूजन, एंड जल्द से जल्द वो कंक्लूड करना चाहता है अपनी थाट्स को, वो खुद ही नहीं डिफ्रेंशिएट कर पाता कि वो अपनी माइंड की सुने या अपने इमोशंस की सुने। देन एन अदर आइडिया में बी गाइडेड बाई रीजन और इस पैशन कंट्रैक्ट द प्रीवियस वन,
कि उसको खुद ही समझ में नहीं आ रही होती वो जो कर रहा है वो किसका आइडिया, वो उसके थॉट्स को लेके चल रहा है या वो अपने इमोशंस को लेके चल रहा है। इन दिस मैनर मैन रिमेन इज कंफ्यूज सिचुएशन, कि अगर वो इसी तरह वो करता है तो वो क्या उसी कंफ्यूज सिचुएशन में ही रहता है हमेशा। इंसान क्या करता है, हमेशा अब्यूज़ डिस अब्यूज़ के बारे में ही सोचता रहता है कि वो सही इस्तेमाल कर रहा है अपनी थॉट्स का, अपने इमोशंस का, ये गलत इस्तेमाल कर रहा है, और ये इसकी कंफ्यूजन वाली सिचुएशन होती है, कंफ्यूज रहता है और हमेशा वो अपने थॉट्स और इमोशंस को का अब्यूज़ करता है, मतलब कि वो उसको सही तरह से इस्तेमाल नहीं कर पाता। क्रिएटेड हाफ टू राइज एंड हाफ टू फॉल, ग्रेट लॉर्ड ऑफ ऑल थिंग्स येट प्रे टू ऑल, के गॉड ने उसे क्रिएट किया है, गॉड हैज़ क्रिएटेड मैन इन सच अ वे डैट ही हैड टू अचीव ग्रेटनेस इन हिज लाइफ, बट एट द सेम टाइम ही कमिट्स सच अ फैटल मिस्टेक्स डैट काजेस हिज डाउनफॉल। इंसान को गॉड ने क्रिएट किया है कि वो चीज़ों को अचीव कर सके, ग्रेटनेस अपनी लाइफ में अचीव कर सके, लेकिन इंसान क्या करता है, गलतियाँ करके अपना वो जो एक मुकाम होता है उसको खो देता है। क्रिएटेड हाफ टू राइज एंड हाफ टू फॉल, कि उसको इस तरह पैदा किया गया कि वो ग्रेटनेस को अचीव करे लेकिन राइस यानी उसके ऊपर अरूज आए, लेकिन वो क्या करता है हाफ टू फॉल, वो अपनी कोशिश तो करता है अरूज हासिल करने का लेकिन जवाल की तरफ चला जाता है, किस वजह से, अपने एरर्स की वजह से, अपनी मिस्टेक्स की वजह से। ग्रेट लॉर्ड ऑफ ऑल थिंग्स, खुद को चीज़ों का खुदा समझता है, येट अप्रेट हुआ लेकिन फिर भी उन चीज़ों का क्या हो जाता है, शिकार हो जाता है, उन चीज़ों की वजह से उसे नुकसान उठाना पड़ता है। ही इज़ द लॉर्ड ऑफ ऑल थिंग, ही इज़ द बॉस ऑन ऑल द क्रिएचर्स ऑन द अर्थ, बट स्टिल ही इज़ अप्रेट टू ऑल ऑफ हिज वीकनेसेस। सोल जज ऑफ ट्रूथ एंड इन एंडलेस एरर हर्ड, द ग्लोरी जेस्ट एंड रिडल ऑफ द वर्ल्ड, दीज आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन्स ऑफ द पोइम्स। Man is the only judge of truth. It means to establish the standard of moral values. He make rules to control human behavior on the earth that human society may work smoothly. वो जज करता है लोगों को सच्चाई की बुनियाद पर और कोशिश करता है कि सोसाइटी के अंदर क्या हो, एरर ख़त्म हो जाए, मिस्टेक्स ख़त्म हो जाएँ और सोसाइटी एक स्मूथ हो। कंट्रोल करना चाहता है वो सोसाइटी को कि जो लोग गलती करते हैं उनको सज़ा मिलनी चाहिए। वो चाहता तो ये है, जज तो लोगों को इस तरह करता है, लेकिन मैनी अ टाइम ही डजंट पास फेयर जजमेंट एज ही मे बी अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ हिज पर्सनल मोटिव्स। कभी कभी वो सही जजमेंट नहीं कर पाता क्योंकि वो खुद भी अनक्लियर है, जैसे कि हम ऊपर पढ़ चुके हैं कि वो अपनी थॉट्स और अपने पैशन को लेके ही क्लियर नहीं है, वो कंफ्यूज सिचुएशन में है, तो इस वजह से वो सही तरह जजमेंट भी नहीं कर पाता। मैन इज़ अ ग्लोरियस क्रिएचर ऑन द अर्थ, द ग्लोरी मीन्स के मैन ग्लोरियस क्रिएचर है इस ज़मीन के ऊपर, बट समटाइम ही कमिट फनी एक्ट्स, इस वजह से उसको जेस्ट बोला गया। जेस्ट होता है कि वो जो दरबार वगैरह में फ़नी एक्ट्स करता है, वो जो दरबार में शो करता है, करतब करके दिखाता है। एंड रिडल ऑफ द वर्ल्ड, रिडल बोलते हैं पहेली को, कि ही इज़ अ रिडल ही दैट कैन नॉट बी सॉल्व, ही इज़ ऑलवेज अनप्रिडिक्टेबल, कि हम उसके बारे में कुछ अंदाज़ा नहीं लगा सकते। इंसान के अनप्रिडिक्टेबल है, कभी भी कुछ भी कर सकता है, इस वजह से उसे रिडल ऑफ द वर्ल्ड बोला गया है। Literary devices, the repetition of consonant sounds at the beginning of the word, chaos of thoughts and passions, all confused. इसमें क्या है, कॉन्जोनेंट साउंड की रेपिटिशन हो रही है, जैसे क्यास सी सी यहाँ पे क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है इस लाइन के अंदर। मेटाफर फिगर ऑफ स्पीच दैट डायरेक्टली कंपेयर टू डिफरेंट थिंग्स प्लेस्ड द इस्थमस ऑफ अ मिडल स्टेट, यहाँ पे इस्थमस एज ए मेटाफर यूज किया गया। परसोनिफिकेशन एट्रीब्यूटिंग ह्यूमन क्वालिटीज टू नॉन ह्यूमन एंटिटीज, रीजनिंग बट टू एयर। आयरनी अ लिटरेरी टेक्निक वेयर देयर इज अ कंट्राडिक्शन बिटवीन व्हाट इज एक्सपेक्टेड एंड व्हाट एक्चुअली हैपन, बर्न बट टू डाई एंड रीजनिंग बट टू एयर। पैरेललिज्म द यूज ऑफ सिमिलर ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर आर पैटर्न विद टू मच नॉलेज फॉर द स्केप्टिक साइड विद टू मच वीकनेस फॉर द स्टोइक प्राइड, ये दोनों लाइनों में क्या है, पैरेललिज्म है क्योंकि इसमें ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर सेम यूज़ किया गया है। हाइपरबोला एग्जैजरेट स्टेटमेंट टू क्लेम्स नॉट मीन टू बी टेकन लिटरली, ग्रेट लॉर्ड ऑफ ऑल थिंग्स येट प्रे टू ऑल, कि उसको हर चीज़ का ग्रेट लॉर्ड बोला गया है, दुनिया में चीज़ें जो मौजूद है इंसान को उसका ग्रेट लॉर्ड, बल्कि ये क्या है, एग्जैजरेशन
हो रही है, यहाँ बढ़ा चढ़ा के इंसान की वैल्यू को बताया गया है, बल्कि हकीकत में ऐसा नहीं है कि उसको ग्रेट लॉर्ड नहीं समझा जाता। एनाफोरा, द रेपिटिशन ऑफ अ वर्ड और अ फ्रेज एट द बिगनिंग ऑफ सक्सेसिव क्लास, इन डाउट टू एक्ट और रेस्ट, इन डाउट टू डीम हिमसेल्फ अ गॉड और अ बीस्ट। ह्यूमन एग्जिस्टेंस, इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ द पोइम, जैसे कि हर पोइम में कोई एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है ना, जैसे उसका थीम होता है या उसका रेफरेंस होता है हिस्ट्री के साथ, तो इस पोइम का जो इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है वो है ह्यूमन एग्जिस्टेंस। द पोइम एक्सप्लोर द एक्सिस्टेंशियल नेचर ऑफ ह्यूमन बींग एंड देयर प्लेस इन द वर्ल्ड, ह्यूमन एग्जिस्टेंस इन अ स्टेट ऑफ अनसर्टेनिटी एंड डाउट, दे ग्रैपल विद देयर आइडेंटिटी अनश्योर ऑफ देयर ट्रू नेचर, ह्यूमन पोजिसिस आर मिक्सचर ऑफ विजडम एंड वीकनेस, दे आर प्रोन टू सेल्फ डिसेप्शन एंड एरर ऑफ रीजनिंग, डिस्पाइट देयर पावर ह्यूमन आर वल्नरेबल एंड सब्जेक्ट टू एक्सटर्नल फोर्सेज। द पोइम हाईलाइट्स द पैराडॉक्सिस एंड कंट्राडिक्शन इनहेरेंट इन ह्यूमन एग्जिस्टेंस, यानी इंसान का वजूद के बारे में बताया गया है कि इंसान का वो जो वजूद है अनसर्टेनिटी है उसमें और डाउट है, कि इंसान अनक्लियर है अपने ही थॉट्स को लेकर, अपने इमोशंस को लेकर, दे ग्रैपल विद देयर आइडेंटिटी, वो अपनी ही आइडेंटिटी अपनी पहचान में उलझा रहता है, अनश्योर है ट्रू नेचर के बारे में, उसकी अपनी नेचर कैसी है वो उसको यही आइडिया वो नहीं लगा पा रहा, वो खुद को भी एक धोखे में रखे हुए है, एक्सटर्नल जो फोर्सेज हैं किस तरह उसके ऊपर असरअंदाज होती हैं, वो क्या क्या कर रहा है, उसकी एग्जिस्टेंस कैसी है, उसका वजूद इस दुनिया में कैसा है, इसको पैराडॉक्स का यूज़ करके, कंट्राडिक्शन का यूज़ करके पोइट ने हमें क्लियर करने की कोशिश